उर्दू टीचर के मज़ा सामीन अस्सलाम वालेकुम आज की मुख्तसर वीडियो में हम बात करेंगे अफसाने के मौजू के हवाले से जैसा कि आप जानते हैं कि उर्दू टीचर के चैनल में हमने अफसाने के हवाले से मजमू तौर पर बात कर चुके हैं और इस पर काफ़ी तफसीली रोशनी डाल चुके हैं और अब मैं चाहता हूँ कि अफसाने के जो अज्जा होते हैं या अजा तरकीबी होते हैं उन पर अलग अलग वीडियो बना दूँ ताकि जो हमारे उर्दू के तलब इलम हैं वो अफसाने को ज़रा वसत के साथ जान सकें और इसके जो अजय तरकीबी हैं उनके मतलब भी आगाही हासिल कर सकें आगे बढ़ते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि अफसाने का मौजू कैसे तलाश करें या अफसाने अफसाने में मौजू की क्या अहमियत होती है देखें आ, जो भी असनाफ नसर हो या असनाफ़ शायरी हो उनका कोई ना कोई मौजू ज़रूर होता है और तख्लीक निगार जो मुसनफ़ होता है वो कुछ भी क्रिएट करने से पहले कोई मौजू सेलेक्ट करता है किसी वाकई की मुनासिबत से हो या किसी ख़बर के मुनासिबत से हो या कोई ख्याल के मुनासिबत से हो कोई ना कोई मौजू उनके जहन में आ जाता है जिससे वो अपने तख़लीक में इस्तेमाल करता है और के मतलब वो आ, कुछ ना कुछ क्रिएट करता है तख्लीक़ करता है तो अफसाने में भी मौजूद काफ़ी अहमियत रखता है हज़ारों मौजुआत होते हैं जिन पर एक अफसाना निकार कोई अफसाना तख्लीक़ कर सकता है आ, और कभी कभी ऐसा होता है बल्कि अक्सर ऐसा होता है कि ज़माने के जो हालात होते हैं वही अफसाना निगार को मौजू फ करते हैं मिसाल के तौर पर जब पाकिस्तान और हिंदुस्तान तकसीम नहीं हुए थे उस जमाने में अगर हम देखें तो अफसाना निगारों के जो मौजूद थे उनमें आज़ादी के मौजूद थे और ग़ुलामी के ख़िलाफ़ नफ़रत दिलों में पैदा करना और आज़ादी के लिए जद्दोजहद करना तो ऐसे ही मौजुआत थे जिन पर अफसाने लिखे गए और आज़ादी के बाद आप देख सकते हैं कि एक नया मौजू अफसाना निगारों के हाथ आया और वो मौजूद था आज़ादी के बाद जो हिजरतें हुई थी जो मजालिम हुए थे म हुए थे इस हवाले से मौजुआत उठाए गए और इन मौजुआत पर बेशुमार अफसाने लिखे गए उसके बाद भी वक्ता फ़वका मुख्तलिफ हालात की वजह से मौजूद अफसाना नगारों को मिलते रहे और उस पर अफसाने लिखे जाने लगे और हालिया में हालिया दौर में जो कोरोना की वबा थी उसके हवाले से भी अफसाने लिखे गए हैं तो अफसाने में मौजू काफ़ी अहमियत का हमिल होता है क्योंकि जब एक अफसाना नगार कोई दिलचस्प मौजू अख्तीयार करता है जो वक्त के मुताबिक हो हालात के मुताबिक हो तो क़ारीन उसकी तरफ राग़ब हो जाते हैं उसको शौक़ से पढ़ते हैं और उसमें वो इंटरेस्ट लेते हैं अगर कोई बहुत ही फरसुदा मौजू हो पुराना मौजू हो तो उस पर कारीन ज़्यादा तवज्जो नहीं देते मिसाल के तौर पर आजकल के दौर में अगर आज़ादी के हवाले से और अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ कोई मौजू इस्तेमाल किया जाए तो ज़ाहिर आज़ादी तो हम हासिल कर चुके हैं और अंग्रेज़ भी यहाँ से जा चुके हैं तो वो एक फरसुदा और पुराना मौजू होगा उस पर आ, शायद कारीन उसकी तरफ ज़्यादा तोज्जो ना दे और इसके मुकाबले में कोई नया मौजू अगर सेलेक्ट किया जाए कोई साइंसी मौजू हो या हालात और ज़माने के मुतल कोई मौजू हो तो वो कारीन को पसंद आता है और याद रखें कि जब अफ़साना लिखा जाता है तो ये तो दूसरों के लिए हम लिखते हैं यानी दूसरों की दिलचस्पी के लिए ताकि दूसरे लोग उसमें दिलचस्पी ले, ले लें और उसका लोगों के दिलों पर असर हो तो ज़ाहिर फिर तो उनकी दिलचस्पी को सामने रखना पड़ता है इसलिए इसी तरह इसी तर्ज़ का मौजू अफसाने का होना चाहिए जो कारीन को पसंद आ जाए अब ये भी सवाल है कि मौजू कहाँ से लिया जाए और मौजू का इंतखब कैसे हो तो मुख्तफ़ अनासर होते हैं मख्तलफ़ चीज़ें होती हैं जिनको देख कर एक अच्छा अफसान अच्छा अच्छा नगार जो होता है वो कोई ना कोई मौजू सेलेक्ट कर लेता है मिसाल के तौर पर रास्ते में जा रहा है कोई बच्चा उसको नज़र आता है आ, उसकी फीलिंग को एक अफसान अच्छा नगार महसूस करता है और उसको मौजू मिल जाता है या आजकल जो गरीब से बच्चे होते हैं जो मज़दूरी करते हैं मीशत की कमज़ोरी के हाथों बेसहारगी के हाथों तो उनको जब एक अफसान निगार देखता है तो हाथ आ जाता है और बहुत सी ख़बरें अखबार में छपती हैं और बहुत से वाकयात ऐसे रनुमा होते हैं मिसाल के तौर पर हाल ही में एक वाक़ रनुमा हुआ है जिसमें एक बंदे ने अपने सात दिन के बच्चे को गोली मार के कत्ल कर दिया तो ये एक ऐसा वाक़ है जो आ, इंसान को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करता है तो ये भी एक मौजूद एक निगार के हाथ आ जाता है और नेचर को जब वो देखता है नेचर में क्या होता है क्या नहीं होता इस चीज़ को देखें तो कोई ना कोई मौजू इंसान के हाथ आता है और आजकल जो वालदा के साथ हुसन सलोक की कमी है और बुज़ुर्गों की जो कसम पुरसी है बच्चों के हाथों वो परेशान है इसको देखें तो मौजूहत हाँ आ जाता है इसी तरह हर हवाले से अफसाना निकार कोई ना कोई मौजू सेट कर सकता है और उसके मुताबिक अफसाना लिख सकता है और जितना भी मौजू में रियलिटी हो आ, उसका असर ज़्यादा होता है जिसको एक अफसाना निकार दिल से महसूस करे मिसाल के तौर पर कोई वाक़ सामने आया है जिसको अफसाना निकार ने ख़ुद देखा और ख़ुद देखने के बाद उसको फील किया और फिर उस पर लिखा तो अल्फाज में एक दर्द सा होता है तो कोशिश ये करनी चाहिए कि जो मौजू एक अफसान निगार सेलेक्ट करें आ, कम से कम उसको देखा हो या उसका एनी शाहिद हो या उसका असर अपने दिल में महसूस करता हो और ऐसा मौजू हो तो फिर अल्फाज दिल से निकलते हैं और दिल में उतर जाते हैं और अफसाने का अच्छा असर पड़ता है तो सामीन करम यह हमारी आज की मुखसर सी वीडियो थी और अपनी राय का इजहार आप ज़रूर करें छोटी छोटी सी वीडियोस में बनाता रहता हूँ और आपकी खिदमत में पेश करता हूँ अगर ये आपके लिए मुफीद हैं तो बर करम हमारी अफसलाज़ाई के लिए आप कमेंट सेक्शन में बताएँ हमें या कोई आपको ख़ामी नज़र आती हो तो हम भी तलब इम हैं तो आ, वो भी हमें बताएं ताकि हम अपनी असलाह कर सकें अब बहुत शुक्रिया अल्लाह हाफिज़